फ्रेंड्स, मेरा नाम विक्रांत तोमर है। मैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत महादेव एजुकेशनल सोसाइटी में FTCP का एक स्टूडेंट हूँ और आज मैं आपको लैपटॉप में रैम को इंस्टॉल करना बताऊंगा और हमारे लैपटॉप में रैम का क्या वर्क होता है वो आपको बताऊंगा। दोस्तों, यहाँ देख रहे हैं हमारे पास एक लैपटॉप है। सबसे पहले हम अपने लैपटॉप के बैक पैनल पर जाएंगे और बैक पैनल पर ये हमारा रैम का बैक पैनल लगा हुआ है, जिसको हम स्क्रू ड्राइवर द्वारा ओपन कर लेंगे। यह हमारा बैक पैनल ओपन हो चुका है। अब ये देखिए, ये हमारी रैम इंस्टॉल हुई हैं, रैम लगी हुई है। अब हम अपनी रैम को सबसे पहले अनइंस्टॉल करेंगे। रैम को अनइंस्टॉल करने के लिए ये रैम में हमारे 2 कट लगे हुए हैं, जिनको बाहर की ओर प्रेस कर देंगे तो हमारी रैम जो है वो अनइंस्टॉल हो जाएगी। इसी प्रकार अब हम अपनी दूसरी रैम को भी अनइंस्टॉल कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारी दूसरी रैम भी अनइंस्टॉल हो चुकी है। दोस्तों, रैम का जो हमारे लैपटॉप में वर्क होता है वो हमारे लैपटॉप की डिस्प्ले को शो करना और लैपटॉप को स्मूथली वर्क कराना होता है। रैम जो होती हैं हमारी 3 प्रकार की होती हैं, DDR1, DDR2 और DDR3। ये जो हमारे पास रैम है ये हमारी DDR2 रैम है। इस DDR2 हमारे लैपटॉप की जो रैम होती हैं, रैम का जो साइज होता है वो 4.5 इंच से 5 इंच तक होता है। ये हमारी DDR2 रैम है। इस रैम का जो हमारा साइज है 4.5 इंच है और इस रैम में जो ये पिंस लगी हुई होती हैं ये हमारी 200 पिंस लगी हुई होती हैं DDR2 में। और इस रैम में जो हमारा ये कट स्लॉट लगा हुआ है, जो कट लगा हुआ है ये हमारा 1.6 सेमी पर होता है। तो दोस्तों, अब हम अपनी रैम को अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करेंगे। रैम को इंस्टॉल करने के लिए रैम के कट को देखते हुए और रैम स्लॉट्स के कट को मैच करते हुए रैम को इंस्टॉल करते हैं। इस प्रकार रैम को नीचे की ओर प्रेस कर देते हैं। रैम हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब इसी प्रकार हम दूसरी रैम को कट को मैच करते हुए लैपटॉप में इंस्टॉल कर देते हैं। तो दोस्तों, हमारी दोनों रैम लैपटॉप में इंस्टॉल हो चुकी हैं। अब हम अपने बैक पैनल को स्क्रू ड्राइवर द्वारा क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों, हमारी रैम इस प्रकार लैपटॉप में इंस्टॉल की जाती है। दोस्तों, आज हमने सीखा कि लैपटॉप में किस प्रकार रैम को इंस्टॉल किया जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें